अस्सलामुअलैकुम दोस्तों आज की वीडियो बहुत ही स्पेशल होने वाली है। आज की इस वीडियो के अंदर हम कीपैड मोबाइल का मुकम्मल इंट्रोडक्शन करने वाले हैं। कीपैड मोबाइल के अंदर क्या क्या लगा होता है, कोई भी चीज़ ख़राब होती है तो हमें ये क्या सिग्नल देता है, अगर इसको हमने रिपेयर करना सीखना है तो उसे रिपेयर करना कैसे सीखेंगे। तो मेरे प्यारे दोस्तों, कोई रॉकेट साइंस नहीं है, कोई मुश्किल काम नहीं है। वैसे तो मैं ज़्यादातर आपको LCD कार्ड के बारे में काम सिखाता हूँ या LCD की सप्लाई के बारे में, कंप्यूटरों की सप्लाइयों के बारे में मैं आपको सिखाता रहता हूँ। तो कभी कभी मैं आपको सोलर इन्वर्टरों के बारे में सिखाता हूँ कि सोलर इन्वर्टर आपने किस तरह रिपेयर करना है। तो कभी मैं आपको इस तरह के चार्जर के बारे में ठीक करना सिखाता हूँ। तो ये अल्हम्दुलिल्लाह हमारा काम है। बात करने का मकसद ये है, जो चैनल आप देख रहे हैं इस चैनल पे आपको हर तरह की इलेक्ट्रॉनिक्स का मतलब वीडियो नजर आएंगे। चाहे कोई सप्लाई रिपेयर करनी है, कंप्यूटर रिपेयर करना है, लैपटॉप रिपेयर करना है, कुछ भी आपने काम करना है तो इंशाल्लाह इस चैनल पे आपको हर तरह की इन्फॉर्मेशन मिलेगी। लेकिन आज की वीडियो जो मैं बना रहा हूँ ये मेरे दोस्तों ने कमेंट्स किए, बहुत सारे दोस्तों के कमेंट आए कि दरवेश भाई आपने मोबाइल रिपेयरिंग वाला कोर्स क्यों बंद कर दिया, मोबाइल रिपेयरिंग का कोर्स क्यों नहीं सिखा रहे। तो मेरे भाई, मैंने आपको पहले बताया कि जिस वीडियो के ऊपर सबसे ज्यादा कमेंट्स आते हैं मैं उस वीडियो पे ज्यादा काम करता हूँ। आपने कमेंट बॉक्स में बताना है जो भी आपने काम सीखना है, आपने इलेक्ट्रॉनिक्स काम सीखना है, मोबाइल रिपेयरिंग काम सीखना है, लैपटॉप है, जो भी आपने काम सीखना है तो आपने कमेंट बॉक्स में लाजमी बताना है। तो ये मेरे पास एक नोकिया का मदरबोर्ड है, नोकिया का मोबाइल है। इसके ऊपर आप देखेंगे तो कुछ ज़्यादा पार्ट्स नहीं लगा हुआ, कुछ ज़्यादा खास नहीं लगा हुआ, बिल्कुल थोड़े से कंपोनेंट्स लगे हुए हैं, थोड़ी सी इसके अंदर इंफॉर्मेशन होती है। तो फिर भी आपको ठीक करने में मुश्किल आती है। तो भाई क्यों आती है? या तो आपको कुछ ठीक गाइड करने वाला कोई बंदा नहीं मिला जो आपको सही तरीके से गाइड करे। तो ये मेरे पास एक नोकिया का मोबाइल है, ये मेरे पास चाइना का मोबाइल है, ठीक है। उसके अलावा एक मेरे पास ये नोकिया का मोबाइल है, ठीक है, मदरबोर्ड है, और एक मेरे पास ये नोकिया चाइना का बोर्ड है। ये मैं आपको 4 मोबाइलों के बारे में इसलिए दिखा रहा हूँ ताकि आपको समझने में आसानी हो जाए। अल्हम्दुलिल्लाह एंड्रॉइड मोबाइल, आईफोन, सैमसंग, ओप्पो, वीवो, इन्फिनिक्स, टेक्नो, रियलमी, हर तरह के मोबाइल अल्हम्दुलिल्लाह मेरे लैब के अंदर पड़े हैं। तो सिर्फ आपको कीपैड मोबाइल के बारे में आज इन्फॉर्मेशन देनी है कि कीपैड मोबाइल के अंदर क्या क्या लगा होता है, इसके अंदर क्या क्या होता है। सबसे पहले आप ये देखें, ये जो आपको आईसी नजर आ रहा है, चिप्स नजर आ रही है, ये मीडियाटेक कंपनी की है। इसको आईसी भी बोलते हैं, इसको चिप्स भी बोलते हैं, इसको मोबाइल मदरबोर्ड यानी कि इसको मोबाइल का दिमाग भी बोलते हैं। पूरे मोबाइल को इस आईसी ने कंट्रोल करना होता है, इस आईसी ने चलाना होता है। जैसे ये बटन वर्किंग करते हैं, डिस्प्ले चलाना है, सिम को चलाना है, या बैटरी को सपोर्ट देनी है, चार्जिंग का सिग्नल देना है, या हैंड फ्री का, कैमरे का, मेमोरी कार्ड का, जितने भी हमारे स्लॉट्स, जितने भी कंपोनेंट्स लगे हुए हैं, ये सब को चलाता है ये आईसी। ठीक, ये जो आईसी खड़ा है, ये जो चिप्स खड़ी है। तो आजकल आपको पता है कि मीडियाटेक बहुत ज़्यादा तरक्की कर चुकी है। मीडियाटेक अब बहुत बहुत बड़े आईसी बना रही है, बहुत ज़्यादा टेक्नोलॉजी हासिल कर ली है। जैसे ओप्पो, वीवो, सैमसंग, जितने भी ये बड़े मोबाइल हैं उसके अंदर ये मीडियाटेक की चिप्स लगी होती है। उसके अलावा स्नैपड्रैगन होता है, बहुत सारे कंपनियां हैं जो ये आईसी बनाती हैं। ठीक है, ये हो गया इसका सीपीयू, ठीक है, इसका दिमाग। यहाँ पे एक खड़ा है क्रिस्टल, छोटा सा आपको सिल्वर कलर का नजर आ रहा है, ये होता है क्रिस्टल। तो इस क्रिस्टल का काम ऐसा होता है जैसे एक जज के साथ एक लीडर होता है जो जज को बताता है, या जज को जो फाइलें देता है, सब कुछ जज को बताता रहता है। तो इसी तरह ये जो क्रिस्टल है इस आईसी को गाइड करता रहता है। ठीक है, यानी कि जो हम टाइपिंग करते हैं या जो भी हम प्रोग्रामिंग ओपन करते हैं, कोई भी चीज़ हम ओपन करते हैं, तो ये छोटा सा आपको कंपोनेंट्स नजर आ रहा है, क्रिस्टल नजर आ रहा है, ये सब इसको समझाता है, इसको गाइडलाइन देता है। यहाँ पे एक आईसी लगा हुआ है, छोटा सा चिप्स लगा हुआ है। तो ये हमारी मेमोरी का भी काम करता है, रैम का भी काम करता है। जो हमारे मैसेज होते हैं, नंबर होते हैं, या जो इसके अंदर एक दो फोटो सेव हो जाते हैं, तो इसके अंदर ये जो चिप्स लगी हुई छोटी, इसका काम होता है। वैसे तो इस आईसी के अंदर इतनी मेमोरी होती है कि ये हमारे नंबर सेव करता है, हमारे फोटो 2-3 सेव कर लेता है, रैम का भी ये काम करता है। ठीक है, क्या आगे ये हमारा चार्जिंग सेक्शन, ठीक है, ये जो नजर आपको आ रहा है ये है चार्जिंग। यहाँ पे एक छोटा सा आईसी लगा हुआ है, ये है चार्जिंग सेक्शन। ठीक, ये चार्जिंग आईसी है। तो इसका काम होता है जैसे हमारे यहाँ पे 5 वोल्ट आते हैं, 4.7 वोल्ट, जितने वोल्ट आते हैं, ये आईसी का काम होता है करंट को अच्छे तरीके से यानी कि कवर करके, कंट्रोल करके बैटरी कनेक्टर तक पहुँचाना, इस आईसी तक पहुँचाना, बैटरी को ज़्यादा ओवर चार्जिंग से रोकना होता है। ये चार्जिंग आईसी का काम होता है। अगर आप चार्जिंग आईसी उतारेंगे तो ये फेक चार्जिंग आ जाएगा, ये चार्जिंग नोट आ जाएगा, चार्जिंग का ऑप्शन फिर भी आपको मिलेगा, लेकिन ये चार्जिंग सेफ नहीं होगी। ठीक है, बैटरी स्टोर नहीं होगी। इसके आगे एक छोटा सा लगा हुआ 3 पॉइंट आईसी, ये आपको नजर आ रहा है, ये होता है स्विचिंग के लिए। ठीक है, इसका काम होता है इस आईसी को स्विचिंग कराना, इसको मतलब सिग्नल देना। इसके आगे ये हमारा लगा हुआ बैटरी कनेक्टर, बैटरी कनेक्टर, इसको बैटरी टर्मिनल भी बोलते हैं, बैटरी कनेक्टर भी बोलते हैं। यहाँ पे इसके नीचे एक लगा होता है, ठीक, आईसी जो सिग्नल आईसी का काम करता है। अभी मैं आपको दिखाता हूँ, लेकिन इसके अंदर ये एक्स्ट्रा आईसी नहीं लगा हुआ, जो इसके अंदर लगा हुआ इसके अंदर नहीं लगा हुआ। तो यहाँ पे आप देखेंगे सिग्नल आईसी लगा हुआ, ठीक है, इसके अंदर, इसके नीचे, इस पतरी के नीचे है।
यहाँ पे फिर हमारे एक माइक आ जाता है, ये हमारी सिम स्लॉट आ जाती है, ये हमारी कार्ड स्लॉट आ जाती है, ये हमारी चार्जिंग बेस है, ये हमारी हैंड फ्री बेस है, ये हमारा कैमरा है। तो इसके अंदर इतनी जानकारी है। फिर यहाँ पे कैपेसिटर लगे हुए हैं, कोई रजिस्टर लगे हुए हैं, ठीक है। तो आपने कमेंट बॉक्स में यस लिखना है ताकि नेक्स्ट आने वाली वीडियो हम डिटेल के साथ बना सके, इसकी रिपेयरिंग के बारे में आपको सिखा सकूं। तो आज की वीडियो के लिए इतना ही काफ़ी है। अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। वीडियो पसंद है, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट किसी अच्छी सी वीडियो में, तब तक दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।